ये जो बिल्ली है इसको कैमरा बिल्कुल नहीं पसंद है, क्योंकि ये चाहता है कि मेरी फ़ोटो, मेरी वीडियोस, मेरे चेहरे वायरल ना हो। इसे ये सब बिल्कुल भी पसंद नहीं है, क्योंकि मैं जब जब इसकी तरफ से कैमरा करती हूँ ये अपना फ्रंट कभी भी नहीं दिखाता। आप देखो देखो, ये मैं दिखा रही हूँ ऐसे, उधर मुँह कर देगा। ये कभी भी सीधा नहीं देखेगा कभी भी सीधा नहीं देखेगा। इधर देखो, इधर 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 इधर। चलो ऐसे ठीक है।